much like as technology evolves or even how life evolves, social networks also have evolved. The first social networks actually were what is called Social 1.0. And Social 1.0 were the kind of sites which were published. So like Yahoo or MSN, they were literally like magazines on the web. And this was a one-way thing. Someone would publish articles, people would read it. There was no participation from the user. And then Social 2.0 happened a few years back, as we all know. And the poster childs of that are Facebook and Twitter. As these networks evolved, the users themselves became the publishers. But what happened in Social 2.0 was that as you're posting stuff about yourself and, you know, even your most private things, etc., as we all do on Facebook, Twitter, without even thinking, all of this is information which these platforms can use for advertisers to create just the perfect kind of information that an advertiser would need to sell you stuff. Well, if so, how do you sustain a business model in which users don't pay for your service? Senator, we run ads. I see. To a particular level, this was good. But then as the demands for profitability and growth became more and more, our data started getting used in ways that we probably would not like. We didn't take a broad enough view of our responsibility, and that was a big mistake. And it was my mistake, and I'm sorry. And secondly, we were providing all the data, but the money was being made by someone else, though we have given the permission for it to be done. You know, spurred on by this backlash, in a sense, against this widespread abuse of data, as well as people not really earning anything except just the hormones which trigger when you see a like. The time has come to kind of evolve to the next generation of networks, which is now being called Social 3.0. I think it was March 2018 when Anand put out this fairly explosive tweet. You know, he said that, look, if there was a way that there could be a new kind of social network with a new kind of business model, which would not do this, which would not sell us, okay, but actually have some other way of making money, which was Indian, which was working on this, he would be willing to fund it. Now, the background of this was because, you know, Facebook had had its latest scandal, the biggest one, where Cambridge Analytica had almost illegally harvested the data of millions, hundreds of millions of US citizens. This tweet set out a veritable firestorm, and Anand kind of roped me in and said that Jaspreet is going to help me. You know, that's how the story started. We, in a very methodical way, started looking for, you know, Indian startups who would be working on something like this. My email inbox was choked. I couldn't get any email other than millions of people who presumably had been building social networks in their spare time and kind of saying that I'm going to build this, where is my funding? But we kind of filtered them, eventually looked at about close to a dozen, and then finally came down to two, just two. One of them was a more mature startup with, you know, more mature co-founders, people who had been there, done it. And the other was quite diametrically opposite. It was a bunch of five or six college students, engineers, and they were building a social network around artists as a community. Because they were all artists themselves. There are
बिलियंस ऑफ यूजर्स जो कि इंटरनेट डेली बेसिस पे यूज़ करते हैं, तो उसमें से मैक्सिमम अमाउंट ऑफ जो डेटा है दैट इज़ क्रिएटेड बाय म्यूजिशियंस, आर्टिस्ट, कंटेंट क्रिएटर, जो लोग ब्लॉग लिखते हैं, जो इंगेजिंग कंटेंट बेसिकली बनाते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा कंज्यूम वर्ल्ड में वही डेटा होता है, उससे बहुत इनॉर्मस अमाउंट ऑफ रेवेन्यू जनरेट होता है. बट अभी इंटरनेट इस तरीके से स्ट्रक्चर्ड है कि वो बहुत सेंट्रलाइज जगहों पे ही फ्लो करता है वैल्यू. इट डज नॉट गो बैक टू द पीपल हु आर क्रिएटिंग इट. सो हमारा इंक्लिनेशन हमेशा से आर्टिस्ट के लिए रहा है कि यहाँ से स्टार्ट करते हैं, लेट्स स्टार्ट एम्पावरिंग क्रिएटर्स जो कि कॉन्टेंट अपलोड कर रहे हैं. वी बिलीव कि क्रिएटर्स ही ड्राइव करते हैं पूरा इंटरनेट, कंज्यूमर्स विल कम लेटर. वी आर ऑल बैचमेट्स बेसिकली. हम लोग कॉलेज में साथ में थे, सेम क्लास में साथ में पढ़ते थे. तो इट इज़ कॉलेज कॉल्ड IIIT, यहाँ पे हम लोग पहली बार मिले एंड दैट इज़ हाउ इट स्टार्टेड. हमारा सिमिलर इंटरेस्ट था, सब कुछ था. तो यूजुअली स्टार्टिंग में सबका ग्रुप अलग अलग था. आई थिंक अंकित, मोफिद एंड प्रत्युष, दे यूज टू बी टुगेदर, क्योंकि अंकित ऐप बनाता था एंड प्रत्युष यूज टू डू बैक एंड स्टफ एंड ऑल दैट, मोफिद डिजाइनिंग करता था. दीज पीपल यूज टू बी टुगेदर. मेरा इससे इतना इंटरेक्शन नहीं था. आई यूज टू बी इन्वॉल्व इन द कल्चरल कमिटी एंड सेटिंग अप ऑल दोज थिंग्स. तो इवेंचुअली फर्स्ट ईयर के एंड में मैं प्रत्युष से मिला. मैं सबसे पहले शायद मोफिद से मिला था कॉलेज में. मोफिद यूज टू हैव सम सेशंस ऑन हाउ टू डेवलप वेबसाइट्स एंड एवरीथिंग. तो वहाँ से आई केम टू नो दैट ही इज इन टू डिज़ाइनिंग. और बाकी भी इसका पर्सपेक्टिव बहुत अच्छा लगा मुझे टेक वगैरह के लिए, तो वी गॉट अलॉन्ग वेरी वेल. एक्चुअली मैं प्रत्युष एकदम तगड़ा लैपटॉप लेके आया था. मैं एक्चुअली लैपटॉप में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हो गया. मैं पूछने लगा भाई कितने का है, कहाँ से लिया, 16 GB रैम, टच भी काम कर रहा है, इतना ख़तरनाक लैपटॉप. तो मैं एक्चुअली मैं उस लैपटॉप की वजह से प्रत्युष से पहली बार बात किया था. तो हमारे कॉलेज में पहला कोडिंग कॉन्टेस्ट हो रहा था, कोडिंग क्लब का. तो उसमें टीम बनानी थी. तो मुझे बस इतना पता चला कि अंकित है कोई, बहुत तगड़ा बंदा है, बहुत मस्त कोडिंग करता है. तो मैं कहा अंकित अब मेरी टीम में आएगा. तो हमने टीम बनाई. तो वहाँ से अंकित से पहला इंटरेक्शन हुआ मेरा. हमने तीन कॉन्टेस्ट हुआ था और तीन में हमने फर्स्ट किया. उसके बाद कॉन्टेस्ट ही बंद हो गई. बुक हो गया लग रहा है. ठीक है, उसको तो उसके ऊपर डाल. अभी हमारा एक वर्ल्ड 20 साल में इवॉल्व हुआ है. मतलब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स आए हैं, डेटा का वैल्यू क्रिएट हुआ है, सब लोग यूजर्स बन गए हैं. तो देर इज़ नो वे वी आर गोइंग बैक टू नॉट यूजिंग इंटरनेट और नॉट यूजिंग फोन्स. अगर हम यहाँ आ गए हैं तो वाई नॉट मेक दिस बेटर, दैट विजन एवरीवन शेयर्ड. एक ये एनालॉजी हो सकती है कि दुनिया में एक ऐसा बंदा है जिसके पास 2.5 बिलियन लोगों का नाम है, एड्रेस है, फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस है, और ये पता है कि वो लोग रोज़ क्या करते हैं, कब उठते हैं, कब सोते हैं, क्या खाते हैं, कौन सा कंटेंट देखते हैं, किसको वोट करते हैं, किससे चैट करते हैं, क्या चैट करते हैं, सब कुछ पता है उन लोगों को. पूरे कंट्री में क्या चल रहा है वो किसी एक कंपनी को पता है. तो फिर बहुत बड़े लेवल के ऊपर लोग मैनिपुलेट कर सकते हैं. तो जो इंडिया का जो पॉपुलेशन है सीधे फ़ोन पे आए हैं. उन्होंने फर्स्ट अकाउंट क्रिएट किया मोबाइल नंबर से, उन्होंने कभी ईमेल अकाउंट क्रिएट नहीं किया. तो उनको कुछ नहीं पता है कि टिकटॉक चाइनीज कंपनी है और डेटा ले रहे हैं, क्या कर रहा है फेसबुक, क्या कर रहा है डेटा के साथ हमारे. दे जस्ट डाउनलोड द एप्स, स्टार्ट यूजिंग इट. तो ये जो सेगमेंट है इंडियन यूजर्स वाला, दिस विल बी लास्ट टू गेट अफेक्टेड. माई चाइल्डहुड हैज बीन इन पटना एंड आई हैव स्टेड इन दिस बिग जॉइंट फैमिली. माई ग्रैंडफादर, उनकी जमींदारी थी, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस भी था बिहार में एंड बिहार के पॉलिटिक्स में. मतलब कुछ बॉडीगार्ड्स थे उस टाइम में घर में. उसके बाद फिर गन्स वगैरह हुआ करती थी, इलेक्शन होता था, थोड़ा अग्रेसिव माहौल था वहाँ पे. जो इन्फ्लुएंस हमारे ऊपर आ रहा था, मेरे ऊपर, दीदी के ऊपर, दैट वाज नॉट वेरी गुड. तो फिर दे डिसाइडेड कि हम लोग कहीं बाहर निकल जाए. एंड आफ्टर वन ईयर जस्ट कमिंग आउट ऑफ देयर, एक साल के बाद मेरी मम्मी का ट्रांसफर हो गया. हाँ, एक मिनट में बात करा देता हूँ, रुको भैया आ गए. प्रमिला मैम के घर जाना है. तो डिसाइड हुआ कि दीदी विल गो टू सिंधिया. उस समय पता चला था सिंधिया के बारे में, दीदी को भेज दिया एंड आई वेंट मम्मी के साथ में लक्की सराय चला गया. ये तुम्हारा पनीर वाला पकौड़ा हो जाएगा. पनीर पकौड़ा, ये बहुत टेस्टी है.
हाँ मैं नहीं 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 किचन में नहीं, तुम खाओ। अरे खाओ ना, इन लोगों को खिलाओ। हमने जब पूजा को वहाँ स्कूल भेजा तो इसने बोला मम्मी इतना सुंदर स्कूल है, तो पूजा दीदी वहाँ पढ़ रही है तो मैं भी पढ़ूंगा। उसको टालने के लिए हमने बोल दिया, लेकिन वहाँ कंपटीशन होता है शुभम, तुम उसको निकाल पाओगे? तो इसने बोला मम्मी यदि मैं कंपटीशन पास कर जाऊँगा तो तुम भेज दोगी? तो फिर हमने इसके लिए हमने पूरा लोन लिया, फिर इसको हमने उस स्कूल में इसका एडमिशन हुआ तो इसको फिर हमने भेजा वहाँ पढ़ने के लिए। अंकित वगैरह और प्रत्युष रजत सब ठीक है? हाँ सब लोग एकदम सही है। सिंधिया स्कूल इज लाइक 120 ईयर्स ओल्ड स्कूल। Students tend to be very smart there, and I went from this KV Lakhi Sarai, so it was a complete transformation for me. It was difficult starting में, अगर कोई नया बच्चा छोटा बच्चा जाता है तो धीरे धीरे फिर आप कहीं कहीं चीज़ों में इन्वॉल्व होने लगते हो। तो आई गॉट इन्वॉल्व इन ड्रामेटिक्स, आई गॉट इन्वॉल्व इन समथिंग एल्स। मैं पॉकेट मार बना था इस ड्रामा में, मतलब सिंधिया में ना ड्रामा nights used to be very fun. And that's why you could lead in Gandhinagar. When we got into this place, it was a completely new institute. यहाँ पे सारी चीज़ें सेटअप हो रही थी या कुछ भी सेटअप, मैक्सिमम चीज़ों का सेटअप नहीं था, तो वो एकदम ब्लैंक कैनवस की तरह था कॉलेज। कोई क्लब नहीं हुआ करते थे, कुछ नहीं हुआ करते थे। मतलब इससे ना किसी का पर्सनालिटी बहुत शेप होता है, किसी एक इंडिविजुअल का। आई हैव सीन पीपल जो कि बहुत शाय होके आते हैं कॉलेज में, स्कूल में, एंड व्हेन दे गेट इनटू ड्रामेटिक्स देयर इंटायर पर्सनालिटी चेंजेस, व्हेन दे गेट इनटू म्यूजिक एवरीथिंग चेंजेस। तो मेरा ये मोटो था कि वी हैव टू गेट ऑल दीज थिंग्स स्टार्टेड। इसमें प्रॉब्लम ये था ना, द गवर्नेंस स्ट्रक्चर जो वहाँ पे एग्जिस्ट करता था वो बहुत डिफरेंट था। जो पावर्स थी वो मेन सारे मिनिस्टर्स के पास थी, बिकॉज इट्स अ ट्रिपल आईटी जो कि पार्लियामेंट से पास होकर सेटअप हुआ एंड ऑल दैट। तो स्टार्टिंग में हम लोगों ने बहुत ट्राई किया, मतलब स्पेशली मैंने ऐसा ट्राई किया कि वी विल ट्राई टू सेटअप दिस सिस्टम। हम लोग रोज रजिस्ट्रार से लड़ते थे, गेट अस दीज इक्विपमेंट्स, गिव अस फंड्स फॉर, बट इट नेवर यूज टू हैपन। धीरे धीरे मेरा माइंड सेट थोड़ा सा रेबेलियस तरीके से ग्रूम हो रहा था वहाँ पे। मैंने बोला कि हम लोग सीधा एजुकेशन मिनिस्टर से जाके बात करेंगे। इट केम एज अ जोक टू एवरीवन, क्योंकि नो वन इन कॉलेज विल थिंक लाइक दैट कि आप एजुकेशन मिनिस्टर से जाके डायरेक्टली बात करेंगे एंड ऑल दैट। वी समहाउ सबको गैदर किया, वी वेंट देयर, ही वाज वेरी जेनरस, वी गॉट टू मीट हिम, एंड दैट इज व्हेन थिंग्स स्टार्टेड टू रिफॉर्म। सो दैट वाज अ टाइम व्हेन वी स्टार्टेड गेटिंग फंड्स एंड ऑल। हम लोग सेकेंड बैच थे उस कॉलेज के, हम लोग को लुकअप करने वाले बहुत लोग थे हमारे जूनियर, मगर हम लोग किसी को देख नहीं पाते थे। अपने खुद डायरेक्शन, खुद सब कुछ डिसाइड करना, खुद ही लीड करना खुद को, ऐसा सीन था हमेशा से। अब ये जितने इवेंट्स होते हैं, जितना कुछ होता था, सब मैं ही पोस्टर वोस्टर सब बनाता था, लगभग मैं ही डिज़ाइन कमेटी जो था उसका एलियास मैं ही बन गया था, मतलब डिज़ाइन क्लब, मतलब मुफीद अंसारी, बस यही था पूरे कॉलेज में। तो वो सब चीज़ें सेटअप करने का ऑर्गेनाइजेशनल जो स्किल्स होता है, एंड दैट आई डेवलप्ड फ्रॉम देयर। वी हैड टू कलेक्ट मनी फ्रॉम पीपल, वी हैड टू अरेंज द लॉजिस्टिक्स फॉर फेस्ट, वी हैड अ रियली गुड लर्निंग एक्सपीरियंस देयर। सो देयर वॉज नथिंग लाइक म्यूजिक क्लब, अ फॉर्मल म्यूजिक क्लब, बट देयर वर अ लॉट ऑफ पीपल जिनको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था म्यूजिक में। I was also one of them. बट अभी हमारे पास ज़्यादा कुछ था नहीं कॉलेज के पास, थोड़े बहुत इंस्ट्रूमेंट्स थे, थोड़े से एफर्ट के बाद फाइनली हमें मिला कुछ इंस्ट्रूमेंट्स, पास हुए। We have conducted, started this particular cultural fest first time with their batch. The seeds which they have given, now it's growing it up. So it's very good of them that they have initiated these kinds of activities. With all these cultural clubs and communities, इतना ज़्यादा time spend किया था ना with the designers and artists, कितना मतलब importance होता है किसी artist का, और कैसे emotions होते हैं, क्या चीज़ें होती हैं, तो इससे ना बहुत perspective मिला। मतलब आप
जिसके लिए बना रहे हो उससे आप एम्पेथाइज करते हो कि नहीं, तो वही चीज़ जो था ना, वो एक फीलिंग उस कम्युनिटी के साथ जो चीज़ था, दैट ड्रोव इन टू दिस प्रोडक्ट। हम इस डायरेक्शन में काम करना चाहते थे। मुझे समझ में आया कि अगर ऐसा कुछ करना है आपको तो स्टार्टअप करना होता है। आफ्टर दैट मुझे लगा कि अब इसके लिए टीम की ज़रूरत है, बिकॉज यू नीड पीपल हु कैन डू अ लॉट ऑफ डिफरेंट थिंग्स। स्टार्ट किया था मैं जब 13 साल का था। मेरे पिताजी भी जो है सितारिस्ट हैं। अच्छा। क्योंकि घर में सितार का माहौल, संगीत का माहौल था, इसलिए मैंने सितार को मैंने डिसाइड किया कि मुझे सितार ही बजाना है। आपने मतलब टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट किया कुछ भी, आप सोशल मीडिया पे पोस्ट करते हो या फिर? हाँ, यूट्यूब पे मेरे कुछ वीडियोज हैं। तो उसमें आपको कितने व्यूज आ जाते हैं ऑलमोस्ट? अभी तो मुश्किल से 70-80 लाइक मिले होंगे। वो बस ऐड हो जाता है, किसी को बता सकते हैं कि भाई हाँ आप यूट्यूब पे मेरा वीडियो देख लो। आपको आइडिया है ये लोग कितना एक साल में लोग कितना अपना रेवेन्यू जनरेट करते हैं, कितना इनको प्रॉफिट होता है? नहीं मुझे पता नहीं, मुझे सुनते काफ़ी ज़्यादा है। काफ़ी ज़्यादा है इसका, ये फिगर अराउंड $600 बिलियन के होता है। अच्छा। तो कई देश की कंबाइंड इकोनॉमी इतनी बड़ी नहीं होती जितना बड़ा इनका एक साल का रेवेन्यू हो जाता है। अच्छा। जो आप इस पर कंटेंट डालते हैं, आपका आपके वीडियोज़ हैं, मेरे कुछ वीडियोज़ हैं, तो ये सब इन्हीं चीज़ों से आता है, उसका आपको कुछ नहीं मिलता। तो अगर आपके पास कोई ऐसा प्लेटफॉर्म हो जहाँ पे आप अपने वीडियोस डाल रहे हो, मान लीजिए फिर 100 लोग देख के उसको लाइक कर रहे हो, अगर तो थोड़ा सा ही सही, मान लीजिए बहुत ज़्यादा लोग आपको इनिशियली नहीं मिल रहे हैं, तो हो सकता है एक वीडियो पे आपको 300-400 रुपए भी मिल जाए। अगर ऐसा मतलब आप और कितने लोगों को जानते हैं जिससे इनको फ़ायदा हो, जिनको इससे फ़ायदा हो सकता है? बहुत लोग हैं बनारस, हमारे फैमिली में कम से कम 7-8 लोग हैं। अच्छा। कोई तबला बजा रहा है, कोई फ्लूट बजा रहा है, मैं सितार बजा रहा हूँ, कोई सिंगर है, सब म्यूजिशियन। तो दो टाइप के लोगों से मैं बात कर रहा हूँ, एक तो डिज़ाइन जिन्होंने सेल्फ लर्न डिज़ाइनर्स हैं, तो फर्स्ट थिंग उनको सेम पेज पे लाना जरूरी है। बहुत लोगों को पता नहीं होता ये, पता है कि एक्चुअल में जो चीज़ें कर रहे हैं सोशल मीडिया पे, वो उनको कितना सोशल मीडिया को कितना वैल्यू प्रोवाइड कर रही है। $500 बिलियन जब वो सुनते हैं ना, तो उनकी हालत ख़राब हो जाती है। अभी अगर हम ऐसा चाहते हैं कि वी नीड टू ब्रिंग अ शिफ्ट, और हम ये चीज़ कन्वे करना चाहते हैं कि जो डेटा प्रोड्यूस हो रहा है प्लेटफॉर्म्स के ऊपर उसका एक्चुअल वैल्यू है, तो इस शिफ्ट लाने के लिए क्या करना पड़ेगा? मतलब लोगों को, आई डिड नॉट नो एनी ऑफ माई टीम मेम्बर्स जो अभी काम कर रहे हैं, कभी उनसे बात नहीं हुआ था। आई ओनली नो प्रत्यूष थोड़ा बात हुआ था, बट आई नो दीज पीपल वर द मोस्ट स्किल्ड पीपल, जो मतलब सब लोग लुक फॉरवर्ड करते थे इनको इनके फील्ड्स में। तो वी कॉल्ड देम रात में कि हम लोग आर्टिस्ट लोगों के लिए कुछ करना चाहते हैं। दैट वॉज अ ब्रॉड आइडिया एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, मतलब बहुत आइडिया मैच्योर नहीं था, इट वॉज एट अ वेरी नेसेंट स्टेज, बट दे ऑल्सो गॉट एक्साइटेड क्योंकि किसी को आइडिया नहीं था कि होना क्या है। उनको लगा कि कुछ करेंगे, कुछ ट्राई करते हैं, एवरी वन वॉन्टेड टू लर्न समथिंग, दे सेड यस। तो ऐसा करके वहाँ पर हमारा एक टीम, मतलब वर्चुअल टीम टाइप का बन गया। मतलब पहले ये इंक्लिनेशन नहीं था कि यही प्रॉब्लम सॉल्व करना है मुझे, बट मुझे वो आर्ट फील्ड वाला इंटरेस्ट था। फिर जब पता चला कि ये प्लेटफॉर्म हम ऐसे ही बनाने वाले हैं सारे फोटोग्राफर्स राइटर्स के लिए, तो फिर मैंने, मतलब ऐसा नहीं था कि मैंने ज्वाइन किया वन रैम को, बस मैं वहाँ था और वन रैम हैफ रैम आ गया। और भी बहुत कुछ करना था कॉलेज में, पढ़ाई करना, सो इट ऑल वेंट इन द कोल्ड स्टोरेज फॉर आई गेस 3 सेमेस्टर और समथिंग। बातचीत होता रहता था, लाइक इट वॉज स्टिल देयर, बट मैं सिग्निफिकेंट काम में इन्वॉल्व नहीं था। Everyone was doing their own thing, so me and Rajat spent time at that point of time. तब हमने पहली बार हैपरैम का वेबसाइट बनाया। हमारे जो कॉलेज के आर्टिस्ट लोग थे उनकी स्टोरीज को उसके ऊपर डाला, वेब होस्टिंग किया, सब कुछ हम लोगों ने खुद से किया, उसके साथ साथ आइडिया पे भी काम किया, इट गॉट मैच्योर्ड अलॉन्ग द वे। तब हमने फर्स्ट टाइम हमारा ऑफिस सेटअप किया था एक हॉस्टल के रूम में। तब हमने देख लिया था कि हमको अंकित चाहिए टीम में, मुफीद है डिज़ाइनर, प्रत्युष है टेकी, सब वो अच्छा पीरियड था जब हमको लग रहा था कि हाँ ये लोग टीम में हो सकते हैं, ये लोग टीम में होंगे क्योंकि और कोई पॉसिबिलिटी नहीं, ये सब बेस्ट है कॉलेज में।
मेरी हाइट ज्यादा हो गई है, स्टैंड छोटा हो गया है। हाइट ज्यादा हो गई। ये हमारा पुराना वाला ऐप वन रैम तो आपको पता ही है, वन रैम। और अभी हम जो बना रहे हैं करंटली इंडिया के लिए और जो बाद में सब जगह जाएगा वो गो सोशल है। मेरे फोन में ऐप भी है और फिर इसमें लीडर बोर्ड होता है, टॉप यूजर्स कुछ अर्निंग होगा 500-200, फिर फोटोग्राफर्स के लिए कुछ कुछ चैलेंजेस हैं। ये भी समझ में आ जाएगा धीरे धीरे, एज ए फेसबुक व्हाट्सएप जैसे लोग है ना इस टाइप से। नहीं खुलता है क्या? ये खुल जाएगा। चलो ये झाबुआ ऐसा डिस्ट्रिक्ट जिसके बारे में कुछ जानता नहीं, लाइक इवन इन इंदौर जो वहाँ से नियरेस्ट सिटी है वहाँ के लोग भी नहीं जानते झाबुआ क्या है। और सब हंसते भी, झाबुआ कैसा नाम है अजीब सा। ये मेरा बैच है, सबसे टॉप रूम है 1-3 नंबर पे। मेरी फैमिली हिंदू फैमिली है बट स्कूल था मेरा कैथलिक, तो मेरे पास हमेशा दो व्यूज होते थे, एक घर से अलग व्यूज है, एक अलग व्यू आ रहा है स्कूल के सर्कल में, जो यहाँ पर डिफरेंट तरह की प्रीचिंग्स हैं, वहाँ डिफरेंट तरह की थोड़ी प्रीचिंग्स हैं। और मैं कभी भी दोनों में जस्टिफाई नहीं कर पाता था कि कौन सा मुझे फॉलो करना है, तो मैंने फिर दोनों छोड़ दिया। फेथ का सेफ्टी नेट होता है कि जब बहुत ब्रोकन हो जाते हैं तो फिर लाइक यू नीड समथिंग कि जहाँ पर हम जाके गिरे और बोले कि हाँ आई कैन, कि मेरे पास कुछ बेसिस है लाइफ को जीने का, वरना फिर नहीं तो मुझे ले जाते हैं सब कुछ कि एवरीथिंग इज मीनिंगलेस वाला। मैंने ऐसे सारे टाइमलाइन ड्रॉ कर करके स्टडी किया कि ये एनो डोमिनी है, ये बिफोर क्राइस्ट आफ्टर क्राइस्ट, कोड ऑफ हम्मुराबी आया उसके बाद, ज्यूज की 10 कमांडमेंट्स, उससे बना बाइबल, उसके बाद उससे बना कुरान, ये वाला पूरा टाइमलाइन पढ़ा मैंने। फिर देखा कि इस टाइमलाइन के ऊपर तो हिंदुइज्म फिट होता ही नहीं है क्योंकि उसमें टाइमलाइन कुछ है नहीं, उसमें वो युग चल रहा है जिसके अंदर कोई नंबर्स नहीं है। बहुत सारे ऐसे स्टडी किया रिलीजन का और फिर देखा कि बहुत सारी कॉमन स्टोरीज हैं। एक हीरो होता है, वो जाता है वॉयज पे ज्ञान की खोज में, सत्य की खोज में, और उसके सामने बहुत ऑब्स्टेकल्स आते हैं, सबको ओवरकम कर लेता है और फिर उसको मिलता है एनलाइटनमेंट। तो मैंने रियलाइज़ किया कि बस सारी स्टोरीज ही हैं जितने भी रिलीजन्स हैं, हम खुद चूज कर सकते हैं, हम खुद लिख भी सकते हैं खुद का स्टोरी। ये नहीं, ये बहुत प्रैक्टिस कर लिया तब तक। मास्टर भी बोला जे इनका बढ़िया मतलब अथी हो रहा है, ये लड़का होनहार है, इसका बढ़िया से पढ़ाइए, तो इसलिए हमने छोड़ दिए जो तन मन से कुछ न घर उर भी नहीं बनाए कि जे लड़का को पढ़ाएंगे तो घर जखने चाहेंगे तखने घर बन जाएगा। से महाराज जी का सीरियल जैसे देखना हाँ। तो यूट्यूब में जा सकल यहाँ पर इतने अच्छा ये देखें गोल वाला है दबा यहाँ पर और यहाँ पर जाकर प्रेम रावत लिया। प्रेम रावत, प्रेम रावत। सिक्स्थ स्टैंडर्ड में एक टीचर ने ज्वाइन किया स्कूल, तो प्रिपरेटरी क्लासेस ले रहे थे वो साथ में हमसे, हम लोग से बातचीत हुआ कि कंप्यूटर साइंस कंप्यूटर से फिल्म आए थे तो फर्स्ट टाइम इंट्रोडक्शन दे रहे थे अपना कि हम कंप्यूटर में ऐसा होता है, कंप्यूटर में ये कर सकते हैं वो कर सकते हैं। तो उसके बाद वो बहुत सारे स्कूल्स के कि एक सेकेंड क्या हुआ हाँ बोलिए ये आपका आदमी है सब। हाँ यहाँ पे शूटिंग करने आया है एक्चुअली मेरा एक कंपनी ठीक है उसमें फिल्म बन रहा है तो उसमें शूटिंग है। हाँ ठीक इस काइंड ऑफ लाइफ लोग जी रहे हैं, ऐसा है मेंटेलिटी है। हम लोग गांव से बिलोंग करते हैं, इन्वायरमेंट जैसा होता है वैसे ही लड़का ग्रो करता है, वैसे उसको लगता है कि वैसे करियर सेट करता है। गिर जाएगी कि अगर छोटा गांव से है तो हाँ थोड़ा सा पढ़ लेंगे टीचर, ट्यूशन पढ़ा लेंगे टीचर बन जाएंगे, तो वही अकॉर्डिंग से मेरा कुछ
ज़्यादा विजन नहीं था कि बड़े सपनों या डॉक्टर बनना इंजीनियर बनना। 5 तक 6 तक मेरा स्टडी उतना कोई खास नहीं चला था, मतलब एवरेज स्टडीज था। 6th क्लास में कोई एक टीचर आए कंप्यूटर साइंस के, बोलने लगे कंप्यूटर साइंस ऐसा फील्ड है जिसमें तुम लोग प्रोग्रामिंग सीखने से तुम ये सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन सकते हो और उसमें बहुत सारा पैसा होता है। और उस टाइम स्कूल्स में फुल टाइम लैब हमको नहीं मिल सकता, मतलब सप्ताह में कम से कम 2 या 3 ही पीरियड होता था जिसमें कि हमको लैब मिलता था। जो कोर्स में हम होता था वही खोल सकते थे ना, कि क्योंकि एक कंप्यूटर में 4 लोग बैठे हुआ करते थे और आप C++ नहीं, वहाँ पर मतलब कोड नहीं कर सकते आप हैं, क्योंकि और भी बच्चे को कुछ नॉर्मल सीखना है। तो ये सब प्रॉब्लम था जिसके कारण हमको कॉपी में ही सारा कुछ लिखना पड़ता था और उसी में हम सॉल्यूशन टाइप फाइंड करते थे कि जो कंप्यूटर कर पा रहा है वो हम मैनुअली लाइन बाय लाइन करते थे। IIIT में एडमिशन हुआ, ये सोच के आए थे कि वहाँ पर स्कॉलरशिप मुझे मिल जाएगा। पता चला कि वहाँ पर एक जो कॉलेज है वो रजिस्टर्ड नहीं है हमारे कल्याण विभाग में झारखंड में। इस दौरान हम लोन के लिए भी साथ साथ में अप्लाई कर रहे थे। इस चक्कर में मैं हर जितना बार छुट्टियों में घर आता था उतने बार ये लोन का काम ही फंसा रहता था, मतलब आज 40 किलोमीटर दूर जाना है, आज 100 किलोमीटर दूर जाना है, सारे बैंकों में अप्रोच करना अलग अलग जगह से। और लोन वाले बोल रहे थे कि आपके फैमिली का इनकम नहीं और ऊपर से इंजीनियरिंग का कितना जॉब का क्राइसिस है यहाँ पर, आपको 20,000 मंथली मिल जाएगा ये आपको बहुत मुश्किल है। तो हम लास्ट टाइम ये अप्रोच कर रहे थे, ये था मेरा 6th सेमेस्टर चल रहा था उस टाइम, हम बताने लगे कि सर मेरे पास एक अंतिम समय है, हम पिछले 2.5 सालों से इस तरह से बैंकों को चक्कर काट रहे हैं और उनको लोन एक्सेस नहीं दे रहे हैं। वो पहले मैनेजर थे जो मेरा मतलब मेरे बात सुन पा रहे थे, ऐसा नहीं कि वो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देख रहे थे। बताया ठीक है कोई बात नहीं, पेपर्स दिखाओ, मार्क्स दिखाओ। तो मेरे 12 मार्क्स काफ़ी अच्छे थे उस दिन, उसने 1,35,000 का चेक मुझे एक दिन में दिया उस दिन विड्रॉ करके अपने अकाउंट से। ट्रेन 4 दिन बाद था, जस्ट उसके 4 दिन बाद। तो इतना फास्ट अगर नहीं हो पाता काम तो आज हम शायद यहाँ ना बैठे होते हैं और हम यहाँ बोल नहीं पा रहे होते आज, शायद बाहर हम कुछ काम सफाई का काम हम कर रहे होते आज, क्योंकि उसके अलावा मेरे पास कुछ ऑप्शन नहीं था और कोई चारा भी नहीं था कि हम छोटे मोटे टीचिंग का जॉब भी कर पाए। सोशल मीडिया जब बनना स्टार्ट हुआ तो ऐसा नहीं था कि शायद इन्होंने गलत इंटेंट से बनाना स्टार्ट किया, बट वो जिस तरीके से इवॉल्व हुआ इट फाइनली टर्न इनटू अ सिस्टम दैट इज नॉट गुड फॉर द सोसाइटी राइट नाउ, दैट सिस्टम इज ब्रोकन। इफ यू आर अ ह्यूमन बीइंग और आपकी पूरी लाइफ एक डिजिटल लेजर के ऊपर है, एक डेटाबेस में रिकॉर्ड होती है, तो उसमें प्राइवेसी कंट्रोल्स आपको मिलने चाहिए। इवन इफ़ यू ओन अ हाउस ना, यू गेट रेंट वेन यू गिव इट टू समबडी। आप अपना कार है आप किसी को देते हो तो अपने खुद के विल से वो सारी चीज़ें करते हो। जैसे कि इलेक्शन वाला प्रॉब्लम हुआ, कैम्ब्रिज एनालिटिका का पूरा इंसिडेंट हुआ, क्योंकि एक जगह पे सारा इन्फॉर्मेशन था तो उसको उन्होंने यूज़ किया टू इन्फ्लुएंस, मतलब US इज़ द सबसे बड़ा इकोनॉमिक पावर है, उसके इलेक्शन को अगर कोई इन्फ्लुएंस करता है तो वो पूरे वर्ल्ड को एक तरीके से इन्फ्लुएंस कर सकता है। ये प्रॉब्लम इसलिए ऐसी है क्योंकि we have devised the system in that way कि आपका data जो है वो किसी एक के पास ही रह रहा है, तो ultimately we should move on to something which is capable of solving both of these problems in one go। अगर इसमें किसी technology का use होता है it's not about that, it's about giving you the control ताकि आपको पता रहे how that is getting used और आप control कर सको। But just because you have got control and somebody on your behalf can check what's happening तो वो सारी चीज़ें इन चेक रहेंगी। हो सकता है ये टेक्नोलॉजी एब्सोल्यूट हो जाए, कोई नई टेक्नोलॉजी आ जाए, तो इट्स नॉट अबाउट दैट टेक्नोलॉजी, इट्स अबाउट क्रिएटिंग इंटेंट भी। हाँ, इट्स अबाउट इंटेंट। हाँ, इट्स अबाउट इंटेंट एंड दीज थिंग्स। हमने जब इस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर लिया देन वी फाउंड ब्लॉकचेन टेक से ये सॉल्व हो सकता है कि सब कुछ डिसेंट्रलाइज रहेगा, वी डोंट हैव कंट्रोल कि कौन क्या देख सकता है। बेस्ड ऑन एड रेवेन्यू सम पीपल विल अर्न, वी विल गेट सम पार्ट ऑफ इट। देन वी रियलाइज कि हम उसको सॉल्व कर सकते हैं, बट हम वी कैनॉट स्टार्ट डे वन की वी आर एंटी फेसबुक, वी विल बिल्ड अ बेटर फेसबुक, वी आर नथिंग एज कम्पेयर टू जायंट्स, क्योंकि इस टाइम पे कैपिटलिस्ट इसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे कि वाई शुड वी शेयर अ पार्ट ऑफ रेवेन्यू, बट देन दे आर सम इन्वेस्टर्स हु बिलीव इन दिस कि ऐसा फ्यूचर में होगा। अगर आप सोशल मीडिया में आर्टिस्ट के लिए बिल्ड, किसी भी चीज़ के लिए बिल्ड कर रहे हो तो प्राइवेसी बिकम्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। अगर मान लो हम चैट सर्विस बिल्ड करते हैं अपने प्लेटफॉर्म में तो यू नीड टू मेंटेन दैट स्फीयर ऑफ ट्रस्ट कि वो कभी ब्रोक
ब्रोकन नहीं होना चाहिए. सो बिल्डिंग ऑल दैट टेक्नोलॉजी फ्रॉम स्क्रैच. द सेकंड थिंग कम्स टू ट्रांसपेरेंसी. तो अगर आप कुछ भी रेवेन्यू शेयरिंग मॉडल बिल्ड कर रहे हो ना, कि आप अगर आप कुछ अर्न कर रहे हो किसी के डेटा से, देन यू नीड टू देन यू शुड आइडियली पे दैट पर्सन बैक, बिकॉज उसके एफर्ट से ये सब कुछ ये वैल्यू क्रिएट हुआ है. और ट्रांसपेरेंट सिस्टम मेरे बोलने से ट्रांसपेरेंट नहीं होता है. तो मैं बोलूँ कि मेरा सिस्टम बहुत ट्रांसपेरेंट है, दैट मेक्स नो सेंस. इट नीड्स टू बी टेक्निकली प्रूवेबल. वो होने के लिए योर आर्किटेक्चर दैट यू आर बिल्डिंग दैट शुड बी बिल्ट इन दैट वे. आपको घर उसी तरीके से बनाना पड़ेगा अपना. थर्ड थिंग इज सिक्योरिटी, बिकॉज विदाउट सिक्योरिटी देर इज नो प्राइवेसी. अगर मैं आपको टूल बना के दे दूँ और कुछ सिक्योरिटी ना हो उसके अंदर, जैसे कि आपका एटीएम कार्ड है, ठीक है, अब एटीएम कार्ड में 4 डिजिट का पिन होता है, अगर आपका खो भी जाता है स्टिल यू आर इन पीस ऑफ माइंड कि यार उसमें से पैसा नहीं निकलेगा क्योंकि उसमें कुछ सिक्योरिटी है. फर्स्ट इज प्राइवेसी, देन ट्रांसपेरेंसी, देन सिक्योरिटी, एंड फोर्थ पिलर शुड बी फेयर मोनेटाइजेशन. मतलब आप उनको मोनेटाइज करने का अपॉर्चुनिटी दो. अगर आपका प्लेटफॉर्म अर्न करता है किसी के डेटा के थ्रू, देन यू मेक द सिस्टम ट्रांसपेरेंट एंड फेयरली डिस्ट्रीब्यूट दैट वैल्यू विथ whoever is creating that value. So these are the 4 core principles on which we are building our platform. So under Happram na, we have got this product called Go Social. तो गो सोशल में हमारे इंटरनल डिविजन्स हैं, जैसे कि देर इज गो डिज़ाइन, गो फोटोग्राफी, गो आर्ट. On this app, users can collaborate with each other. They can set their goals and create content. We also have top experts on board who create challenges every day for the users. So users can take up these challenges daily and earn rewards. All the rewards that they earn on this app has got a monetary value. हमारे प्लेटफॉर्म में एक रेपुटेशन सिस्टम है. रेपुटेशन सिस्टम का मतलब ये होता है कि जो यूज़र जितना ज़्यादा प्लेटफॉर्म में इंगेज करता है उसका रेपुटेशन उतना ज़्यादा होता है. इफ़ दैट पर्सन लाइक्स योर कॉन्टेंट यू विल गेट मोर वैल्यू. अभी हमने बहुत कुछ प्रिपेयर कर लिया था, मेंटल स्पेस हमने क्लियर कर लिया था कि हमको एग्जैक्टली क्या करना है, सोशल मीडिया पे काम करना है, वी हैव टू वर्क ऑन द आर्किटेक्चर लेवल एंड ऑल दैट. और फिर जब सब लोग वापस आए, देन वी सैट डाउन एंड देन वी स्टार्टेड वर्किंग ऑन द टेक्नोलॉजी पार्ट. तो हमारा एक कोर्स हुआ करता था क्रिप्टोग्राफी का. सो क्रिप्टोग्राफी इज रिलेटेड टू ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी. ब्लॉकचेन का मतलब कोर होता है क्रिप्टोग्राफी. तो देन वी ऑल गॉट टुगेदर. हमने बहुत टाइम स्पेंड किया एक्चुअली रिसर्च करने में. सो दिस केप्ट हैपनिंग ऑन वन ट्रैक. और दूसरे ट्रैक में क्या हो रहा था कि नाउ दिस वाज द, मतलब ये जो सेमेस्टर था ये आपका प्लेसमेंट वाला सेमेस्टर था. नाउ दिस इज़ द मोस्ट डेडली कि प्लेसमेंट लेना है. एंड यू नो ऑल बैकग्राउंड ऑफ ऑल दिस पीपल. आहो राजा वीडियो है तार. मते जन काम करता है करत रह जाए, तेन टेंशन मत लिया जाओ, कैमरा होता है आराम से कल घर वार के पेंट करा वाल भैया करा वाले और क्या करा वाले हाँ गनी हमरों से एक बार पूछ ले रहा था लाल पीला हरा नीला सब कलर ऐसा ही चलता आप अंत में दो कलर में तीन कलर में चार कलर में करा होता है पता है हम डिजाइनिंग कर रहे हैं हमें पता रह रहा थोड़ा बहुत कलर ना ये तो तारा है सैंपल चाहिए अब गांव में तो नहीं गांव में ज्यादा लाइट चाहिए है ना ज्यादा ब्राइट कलर चाहिए इसलिए कुछ भी कलर डाल इसमें थोड़ा कचरा लग जाता तो पता नहीं चलता उसमें पता नहीं चलेगा नहीं चलता उतना अच्छा ये छोटे से बचपन से बहुत ही अलग ही तरह से बच्चा था पढ़ने स्कूल जाने के लिए पहले ही तैयार हो जाते कभी रोते भी नहीं स्कूल नहीं जाएगा बारिश में इतना पानी लगेगा रास्ते में तभी भी जाना रहेगा स्कूल में कभी भी स्कूल नहीं छोड़ेगा 8 में 9 में पढ़ने लगे तो भैया के पास कंप्यूटर था वो दे दिए कि लो रखो अपने पास सीखो तभी से खुद से सब उसमें सीख लिए कंप्यूटर में किसी को बताने की ज़रूरत नहीं पड़ा शाम को स्कूल से आते सब भीड़ लग जाती घर में दोस्तों को सब आके बैठते पूछते सबको बताते कंप्यूटर में आ, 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 आ,
पापा का हमेशा ट्रांसफ़र होते रहा, तो स्कूल्स मैंने बहुत सारे चेंज किए। उस टाइम लगता था कि बहुत परेशानी है, मगर अब सोचता हूँ कि उतनी जगह गया तो मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड्स बने हर जगह। मेरे घूमना है वैसे बहुत ज़्यादा, तो एक तरीके से आप किसी चीज़ के बारे में पढ़ लो वो अलग बात है, बट वहाँ आप एक बार रह के फील लेते हो तो आप बहुत चीज़ें ऑब्जर्व कर पाते हो, क्योंकि नॉर्मली आप जहाँ रहते हो आपका बबल उतना ही बड़ा है, और जब तक कहीं और ना जाओ कुछ चीज़ एक्सप्लोर नहीं करो तब तक वो बबल बड़ा नहीं हो सकता। जैसे हम लोग और जगह जाते हैं, चीज़ें देखते हैं, तो बहुत से थॉट हमारे चेंज हो जाते हैं। तो मुझे लगता है कि इंसान को नहीं समझ सकते तो प्रोडक्ट नहीं बना सकते, सिंपल मेरे को तो ये लगता है। आइडिया थोड़ा रिफाइन हो चुका है हमारा, हम बहुत ज़्यादा अच्छे दोस्त बन चुके हैं, और कॉलेज वॉलेज चल रहा है, सबको पता है कि अब द टाइम इज़ कम, क्योंकि प्लेसमेंट स्टार्ट होने वाला है। तो घर से भी वो सबको प्रेशर था, माई पेरेंट्स ऑल्सो केप्ट आस्किंग, मतलब मुझे क्लियर था बहुत ज़्यादा, तो मैंने तो फर्स्ट डे ही ऑप्ट आउट किया, मतलब आई डिड नॉट सिट फॉर प्लेसमेंट। प्लेसमेंट वाला प्रोसेस वो वैलिडेशन का था कि ठीक है कर सकते हैं इतना, लेकिन यहाँ पे अपना अपना लोग का वो सब आइडिया का इतना एम्पैथी था उस सब चीज़ से। और फिर तुम लोग के लिए तो ऑप्ट आउट ऐसे मतलब था कि करना है कि नहीं करना है, हमें तो मतलब बार बार बोला जा रहा था कि तुम कर दो। अंकित फर्स्ट दिन गया था बैठने प्लेसमेंट में, वो बोलते हैं कि फॉर्मल्स कहाँ हैं, बोला सर नहीं है निकलाओ। मतलब वो तेरे को बहाना ढूंढ रहा था निकालने का प्लेसमेंट। हाँ, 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 हाँ। वो बोला तुम ऑप्ट आउट कर क्यों नहीं देता, तुम फॉर्म दे रहे, तुमको मेल कर चुके चार बार, तुम भर... तो ऐसा भी लगता था कि ये लोग अनएम्प्लॉयबल है। हाँ, ऐसा कुछ फोर्स किया जाता था कि मतलब तुम मोबाइल डेवलपमेंट छोड़ दो और कुछ तुम क्यों एक में रिजिड हो, मतलब जब मेरा पैसन मोबाइल डेवलपमेंट में है तो हम वही करेंगे। सो इनसिक्योरिटीज तो थे कि जॉब तो लेना पड़ेगा, नहीं तो एक्चुअली मेरे फादर भी उसी ईयर रिटायर हो रहे थे, तो एक पॉइंट आया कि जहाँ मुझे डिसीजन लेना था कि मुझे जॉब करना है या स्टार्टअप करना है। आई रिमेम्बर मैंने विक्रम को बोला था कि अब नहीं लेना है, इनिशियली हमने बात किया था और जैसे हाँ तो इनिशियली तो मुझे मेरे नाना जी बहुत ज़्यादा कॉल करते थे, नाना जी बोलते थे कि आईटी सेक्टर में तूने पढ़ाई तो कर लिया है बट जॉब मत करना, क्यों करना है इतना रिस्क, क्यों लेना है इतना ज़्यादा, हमेशा टेंशन में क्यों रहना है, लाइक कुछ छोटा जॉब ले लो गवर्नमेंट का, घर के आसपास रहो, 5 साल में शादी कर देंगे, ऐसे मुझे वो डिप्रेसिंग लगा सुन के, मुझे 5 साल में शादी नहीं करना, मुझे घर के आसपास नहीं रहना मुझे। तो तब प्लेसमेंट सेल का एक फॉर्म सर्कुलेट हुआ पूरे कॉलेज में कि टू ऑप्ट आउट फ्रॉम प्लेसमेंट, हमें फर्स्ट था अपने कॉलेज में जिसने वो फॉर्म फिलअप कर दिया, और हमारे प्रोफेसर फफालिया जो कि प्लेसमेंट सेल के इंचार्ज थे वो आके मुझसे पूछते हैं कि रजत क्या हो गया है, प्लेसमेंट क्यों छोड़ रहे हो। मैंने कहा सर स्टार्टअप करना है सर, फोटोग्राफी करनी है, ट्रैवल करना है। बोलते हैं कि तुम्हारे पापा क्या करते हैं पता है तुमको? मैंने कहा हाँ सर गवर्नमेंट जॉब करते हैं। बोलते हैं हाँ तो फिर कुछ सोच के करो। मुझे हमेशा लगता था हो जाएगा, मतलब इतना कुछ वो नहीं है, इतनी अच्छी टीम है, कुछ ना कुछ कर लेंगे। एक दिन प्रत्युष से मेरा बात हुआ था, तो प्रत्युष ने ऐसा बोला था कि कोई इसके चाचा हैं वो बोल रहे हैं बेटा जॉब ले लो, ये सब मत करो, क्यों कर रहे हो। तो उस दिन जब इसने बोला था ना, तो वो मुझे लगता है कि लोएस्ट पॉइंट था मेरा, मतलब मुझे ये लगेगा कि शायद मैंने 5 लोगों का लाइफ पूरा लटका दिया या बर्बाद कर दिया इस पॉइंट ऑफ टाइम में कॉलेज का। नेक्स्ट डे मेरा पृथ्वी से बात भी हुआ, तो नेक्स्ट डे एकदम चिल लग रहा था ये, मुझे लगता है इसने भी सोचा होगा। कमला को चीटे लग रहे थे तो कपूर डाले सब में। कपूर डाली? चीटे बहुत ज्यादा लग रहे थे, क्या पेट चीटे को घुस चुके हैं। पता है हम लोग की कंपनी क्या करती है? सॉफ्टवेयर बनाती है। किसके लिए बनाती है नहीं पता? नहीं। तुम्हारी स्टार्टअप में रेवेन्यू कैसे जनरेट होगी? हमारे स्टार्टअप में रेवेन्यू जैसे फेसबुक में रेवेन्यू होता है ऐड से, ज़्यादातर प्लेटफॉर्म में ऐड रेवेन्यू होता है क्योंकि उनका यूज़र का ट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होता है, तो अल्टीमेटली जब हमारे यूज़र का ट्रैक्शन बढ़ जाएगा तो हम ऐड रेवेन्यू से, ऐड रेवेन्यू का एक छोटा पार्ट हमारे पास रहेगा जो भी रेवेन्यू होगा, फिर बाकी मेजर पार्ट जो है हम प्लेटफॉर्म में जो भी यूज़र्स हैं उन लोग में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। हमको नहीं दिक्कत थी स्टार्टअप, मतलब हमको सही लगा, जैसे बहुत लोग का कहना था जो लोग हम लोग के संपर्क में थे कि जॉब मिल रहा था क्यों नहीं कर रहा है,
मतलब जाप करना चाहिए, एक ही साल करके छोड़ दे, छः महीना करके छोड़ दे, लेकिन करना चाहिए। तो जैसे इससे हम बोले कि सब लोग ऐसे ऐसे बोल रहे हैं, तो ये फिर हमको बताया, तो हमको सही लगा एक दूसरे मतलब नौकरी करना, एक अपना खुद का अपने अंडर में काम करवाना। अब क्या था कि प्लेसमेंट से आपने ऑप्ट आउट कर लिया है और लास्ट सेमेस्टर में ना यू हैव टू डू दैट इंटर्नशिप। हमारे लिए प्रॉब्लम ये था कि हमको वो चीज़ खुद के ही कंपनी में करना था और हमको एक नया रूल क्रिएट करना था। बेसिकली ये रूल ये होना चाहिए था कि वी शुड बी अलाउड टू डू इंटर्नशिप इन आर ओन कंपनी। सुगंध मुझसे मिला तो मैंने पूछा कि क्या कैसे क्या चल रहा है, क्या कर रहे हो। देन ही टोल्ड मी दैट दे आर प्लानिंग कि उन्हें इंटर्नशिप नहीं चाहिए। हाँ, और काफ़ी देर तक हम लोग का आर्गूमेंट हुआ था उस चीज़ को लेकर। हाँ, हमने सबसे बात करना शुरू किया कि हमें क्या करना होगा कि हम इस आइडिया को परस्यू कर सके कॉलेज के अंदर किसी लीगल स्ट्रक्चर में। ऐसा कुछ क्या होना चाहिए था कि एक IPR सेल फॉर्म होता है, एंटरप्रेन्योरशिप सेल, थ्रू विच स्टार्टअप्स आर कमीशन्ड एंड देन रूल्स आर फॉर्म्ड, सो कॉन्स्टिट्यूशन बनता है, यू आर गिवन दिस प्रिविलेज। तो वी राइट टू आर ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट ऑफिसर, मतलब जो हमारा प्लेसमेंट सेल था उनको लिखना स्टार्ट किया। आई रोट वन ईमेल, नो रिप्लाई, देन आई हैड रिटन अ सीरीज ऑफ ईमेल्स। रिक्वायरमेंट लाइक यहाँ पर कोई एक्सपर्ट नहीं था, दे वर वर्किंग इन ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। नंबर टू स्पेस तो काफ़ी प्रॉब्लम था। प्लेसमेंट वी ऑप्टेड आउट आफ्टर थर्ड ईयर ओनली, इवन विदाउट दिस बींग फॉर्म। तो दैट इज़ वाई इसका फॉर्म होने का हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस था। तो फिर उसके बाद विक्रम ने एक बड़ा सा मेल ड्राफ्ट किया डायरेक्टर को और वो उनसे मीटिंग करने गया और उनसे वो बात कर रहा था कि हमको एक ऑफिस चाहिए कॉलेज के हॉस्टल के अंदर। फिर उसके बाद हम लोगों ने पर्सनली बात करना स्टार्ट किया अजय नाथ सर से, कमल किशोर झा सर से। एंड देन पर्सनली जब उनसे हमने बताया कि हमारी एग्जैक्ट प्रॉब्लम क्या है और हम लोग के लिए कितना इम्पोर्टेंट है, देन आई थिंक थिंग्स स्टार्टेड मूविंग। मैंने बोला डायरेक्टर को कि इनका इंटर्नशिप ना करते हुए इनको कंपनी में ही जो काम करेंगे उसका हम लोग एक्सटर्नल एक्सपर्ट बुला के जज करा के एंड वी विल गिव दी ग्रेडिंग। फाइनली वो कॉन्स्टिट्यूशन बना, हॉस्टल के अंदर एक रूम हम लोग को मिला, तब जाके हम लोग को एकदम ऐसा जान में जान आया। दिवाली का दिन था वो, मैं घर गया हुआ था और यहाँ पे विक्रम, प्रत्युष और मुफिद कॉलेज में ही थे। अंकित हम दोनों घर गए थे दिवाली पे और फिर उन्होंने फोटो पोस्ट किया था, एक सेल्फी पोस्ट किया था कि प्रत्युष बीन बैग पे बैठा है पूरा रूम में, बोला कि फर्स्ट HQ है प्रेम। और मैंने बोला बीन बैग कहाँ से है, विक्रम ने कहा हमने खरीद लिया बीन बैग भी, जो कि थोड़ा फील आएगा स्टार्टअप का। उसका रेंट इन लोगों ने हमसे, जो भी रेंट नॉर्मल रेंट होता है ना उसका 2x रेंट जैसा एक था, तो 6 महीने तक हमको 2x रेंट पे करना था। अभी नहीं, जब हमारी कंपनी बन जाएगी और प्रॉफिटेबल होगी तब। उसके लिए हमने एक अग्रीमेंट साइन किया था। तो उसमें हमने काफ़ी कुछ किया, हमने ढेर सारे प्रोटोटाइप्स बनाए, ढेर सारी टेस्टिंग की, ढेर सारे इवेंट्स में जीत के उस रूम में वापस आके सेलिब्रेट किया। एक्चुअली फॉर द फर्स्ट टाइम वी स्टार्टेड वर्किंग ऑन द प्रोडक्ट फुल टाइम। तो हम सुबह उठते थे, हम अपना काम स्टार्ट कर देते थे, इट वॉज ऑल गोइंग स्मूथ, जैसा हम प्लान कर रहे थे वैसा हो रहा था। देयर वॉज एक्चुअल प्रोग्रेस इन द प्रोडक्ट इटसेल्फ। तो मैं मॉनिटरिंग करने जाता था कभी कभार, तो लगता था कि लाइक एक कंपनी का एनवायरनमेंट है यहाँ पर। एक छोटे से रूम में उन्होंने कंपनी बना दिया उसको, लाइक प्रॉपर डैशबोर्ड था वहाँ पर, गोल्स लिखे हुए थे, डिस्कस करते थे। और इनका जो टीम था वो कंप्लीट टीम था, लाइक कंपनी में जो होता है। फिर उन्होंने जब काम करके दिखाया तो वो काफ़ी, उनसे एक्सपेक्टेशन नहीं था कि इस लेवल का काम कर लेंगे। अनसर्टेनिटी आ रहा था कि सामने हम कैसे सस्टेन करेंगे, हमारे पास ना फाइनेंसेस ना जॉब हैं। हम उस टाइम पे कॉलेज में ही थे, वी हैड नो अर्निंग सोर्सेज। बहुत सारी जगहों पे मतलब प्रोडक्ट को टू कीप इट रनिंग हमें फंड्स चाहिए थे उसको चलाने के लिए। देयर वाज दिस मंथ और टू वेयर सिर्फ एक मैगी खा के भी पूरा दिन हम निकालना पड़ता था, क्योंकि दैट्स द मैक्सिमम आई कुड अफोर्ड एट दैट टाइम। तो ये सब चीज़ें मतलब बक कर रही थी और ये भी पता था कि जब कॉलेज ख़त्म होगा, जब बाहर जाएंगे तो और भी एक्सपेंसेस बढ़ जाएंगे। हम पास आउट होने वाले थे 3 महीने के अंदर, कुछ आपको अर्निंग के सोर्सेज क्रिएट करने थे। तो बहुत ज़ोर से घंटा बजा दिमाग में कि बच्चा कुछ करना है,
So at that time, Ankit and Mofit, they both started earning from this platform. Platform is called Udacity. I too got a freelance job at this company in Ahmedabad. Udacity is an online platform where you can do technical courses. There you have a one-to-one mentorship provided. तो मेरा इस तरह से फाइनेंशियल स्टेबिलिटी लाइफ में थोड़ा आया, उस कारण से मैं थोड़ा लैपटॉप अपना खरीद पाया, फिर मोबाइल खरीद पाया। सही टाइम पे हम लोग को यूडेसिटी का फाइनेंशियल सपोर्ट मिल गया, क्योंकि हम लोग ऐसे बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं कि घर से पैसे नहीं मांग सकते थे। अगर तो मेरे को फ़ोन करता था, अब्बा अकाउंट में इतना पैसा आया है बाहर से, आपके पास भेज देता हूँ। बोला यार कहाँ से आ रहा है पैसा। मेरे एक दो बार थोड़ा निगेटिव फीलिंग हुआ, बोला कि ऐसा क्या काम कर रहा है लोग। काफ़ी स्ट्रगल हुआ उन स्टूडेंट को, लाइक एकेडमिक्स में वो उनको 9 to 5 उनको क्लास अटेंड करना है, फिर उनको सैटरडे संडे में 24/7 काम करना है, और जो भी टाइम मिलता है यहाँ से स्टूडियोज के जाने के बाद उसमें सारा उन्होंने डेवलप किया। दैट इज़ द गुड थिंग, दे वर लाइक एनी अदर स्टूडेंट। हमारा लास्ट सेम भी खत्म हो गया, अब सारा कॉलेज खत्म हो गया है, सारे बच्चे चले गए हैं, अब हम बचे हैं इस कॉलेज के अंदर, हॉस्टल के अंदर, हमारे पास कोई जगह नहीं जाने के लिए। तो इन बिटवीन मेरा टास्क था कि आई शुड सर्च फॉर लॉट ऑफ सेंटर जो इनक्यूबेट करते हैं स्टार्टअप्स को। तो फिर आई केम अक्रॉस नैसकॉम। नैसकॉम उस स्टेज पर आया था कि हम टीम में सब लोगों से बहुत हीटेड कॉन्वर्सेशन हो रहा है कि बहुत टाइम वेस्ट कर रहे हो तुम लोग, हमको बोल रहे हैं, मुझे विक्रम को, कि तुम बहुत टाइम वेस्ट कर रहे हो, तुम कब अप्लाई करोगे, कब पिच करने जाओगे, और सब कॉलेज खत्म हो चुका है। तब मैंने एक दिन नैसकॉम में अप्लाई कर दिया, नेक्स्ट डे कॉल आया, तो उन्होंने कॉल करके बोला कि शुभेंद्र कल आ जाओ। अचानक से तो कुछ मिलता नहीं है ट्रैवल करने के लिए, देन उस टाइम सिर्फ एक बस अवेलेबल था, उस समय कुछ चल रहा था, तो इट टुक 22-24 आवर्स के आसपास टाइम लगा। उसके जस्ट पहुँचने के बाद पिचिंग था, पिच विच किया नैसकॉम में, इट वेंट वेल, क्योंकि प्रिपेयर तो थे ही हम लोग। सुबह मैंने पिच किया होगा 2 बजे के आसपास दोपहर में, एंड बाय 7 or 8 PM ही रिप्लाइड कि आई बीन सेलेक्टेड एंड ऑल दैट। तो हमारा यहाँ से सिलेक्शन हो गया, एंड नाउ यू आर रिलीव्ड कि चलो ये चीज़ हो गया, वी ऑल्सो हैव फाइनेंशियली हमने कुछ सिक्योरिटी कर लिया है। मतलब हमारे मन में एप्रिहेंशंस ये थे कि गुड़गांव में है, इट्स अ बिग स्पेस, और पता नहीं रेंट कितना होगा, और वी आर एक्चुअली टारगेटिंग कि हमको IIT गांधीनगर से मिल जाए, सो दैट वॉज आर टारगेट। IIT गांधीनगर वी न्यू कि ये कैंपस है, ये लैब है, ये हॉस्टल है, यहाँ हॉस्टल में रहना है, इधर जाके काम करना है, ये मेस में खाना खाना है। तो हमने IIT गांधीनगर में पिच किया, एंड आफ्टर दैट वी आर वेटिंग फॉर देम टू कॉल अस। तो नाउ दिस एवरी डे एवरी वन वॉज गेटिंग एंग्शियस बिकॉज कॉलेज वॉज ओवर, एवरी वन वॉज गॉन ऑलरेडी, 10 दिन हो गए थे, एंड देन वी हैड टू ऑल्सो लीव, मतलब 3-4 दिन में वी हैड टू लीव हॉस्टल कैंपस, एंड वी आर स्टिल नॉट सर्टेन दैट वेयर वी वुड गो। At that point of time, I got an email from Sanil Sachar that we visited your startup website and we find this space interesting. We needed to be able to bring them to a different kind of exposure. And that's where we sort of aligned Jaspreet to be one of the key individuals to sort of help them through that journey. So the first time that I actually met Shubin and gang was, well, actually only Shubhain, was actually over a Skype call where he talked about what he was doing. And you also told that. This was my first call, so I was also very nervous. And then one day we got an email from them that we want to offer you incubation and you have been selected and all that. And then next day we got this offer from IIT Gandhinagar. कि यू हैव बीन सेलेक्टेड। तो देन वी मेल जसप्रीत सर कि क्या करना है, तो ही सेड कि इट्स अ नो ब्रेनर ना, तुम ऑब्वियसली कम टू गुड़गांव, इट्स अ बिग सिटी, बिग स्टार्टअप और ज़्यादा लोग हैं, मोर एक्शन। तो देन वी वेंट देयर। हाउ वी मैनेज टू गेट थ्रू ऑल दोज अनसर्टेनिटीज कि इसका प्लेसमेंट हो गया है, इसके घर वालों को पैसे भेजने हैं हर महीने, इसके पापा रिटायर हो रहे हैं, हम उतने हार्श टाइम में भी वी स्टूड विथ ईच अदर, वी स्टूड एज अ टीम, और वहाँ से हम ट्रांजिशन करके गुड़गांव आए।
नहीं ऐसे नहीं होता। पनीर ऐसा ही कटा दाल मखनी पनीर। अच्छा ये हो गया, ये फिल हो गया, इसको ट्रांसफर करना होगा इसमें। डाल दे, डाल दे। अरे कुछ नहीं है, एक ही स्लाइस। हमारे पार्टी होती है तो क्या होता है ना, हम सब एक एक स्पून पॉकेट में घूमते हैं। कुछ कुछ भी खाना आता है तो खा लेते हैं। हमारे लिए स्पेस क्या है ये, ऐसे मतलब घर जैसा नहीं है, दिस इज लाइक एन एक्सटेंडेड ऑफिस, कि हमारा ऑफिस ही है ये, ऐसा काम होता है। इफ़ वी बिल्ड दिस प्रोटोकॉल, वी नो दैट यूज केस लाइक दिस कैन बी बिल्ड, और अल्टीमेटली यू Aadhaar is actually on the backend, so they even shift that backend on this protocol. Yeah, so we will be building it as a service, which other platforms or applications can use to build their systems on. So my last corporate role actually was with the Mahindra Group, and I was hired there to lead their digital transformation. And when I was there, actually, Anand Mahindra, who's very interested in technology, as we all know, was out of country. I think he was in the US. He actually saw this newspaper article which talked about this completely new technology called blockchain. And the article really was about how blockchain is disrupting many established companies and industries, and one of them was Uber. I mean, there was this whole revolution brewing which we sitting so far away had didn't have much of an idea of, and I realized that the blockchain, among many other things, could be as big and it could have as much as an impact on our life in the next 20 years as the internet had. So now the time in some sense has come to move, okay, where to move to a situation, to move to a new kind of networks where your data is in your hands and is protected, and rather than the intermediaries earning money, you know, the advertisers pay you, a kind of the social networks of the future, or social 3.0. And there's one thing in common across all of these networks. They're built on the blockchain. All of them. Now the interesting part is, HapRamp was not amongst these entries. They weren't concerned. They were doing their own thing. They were just so focused. So they were not a part of this entry. This is not how I found it. This was happening parallel. मतलब initially हमने apply भी नहीं किया था. हमको लगा था कि मतलब हमने उतना ध्यान नहीं दिया था. But when Jaspreet sir told and we got to know, then we applied. We were still analyzing कि हो क्या रहा है. मतलब actually इनको क्या चाहिए, किस space में. लकीली एट दैट स्टेज हमारा ना टेक्निकली जो इस चीज़ का वो था, मतलब ग्रास्प था, दैट वॉज वेरी स्ट्रॉन्ग. वॉट ड्रू मी कम्प्लीटली टू देम फ्रॉम अ पर्सनल व्यू पॉइंट वॉज दैट हाउ देव हैड मैनेज टू बूटस्ट्रैप दिस एंटायर एफर्ट. दे हैड नॉट टेकन अ सिंगल रूपी फ्रॉम एनी वन, ओके, विच इज नॉट वॉट स्टार्टअप्स टूडे फर्स्ट थिंग दे डू इज रन अराउंड फॉर फंडिंग एंड दे वुड राइट सॉफ्टवेयर फॉर दैट फॉर स्टीम एंड sell it, and actually they would get like $1,000 to $1,200 a month, okay, and $1,000 to $1,200 a month was 70,000-80,000 rupees. That's how they would live. Post karwaat saam tak. To humko us stage tak banane 5 challenges ki hum app mein dal sake abhi. It was very, very classical kind of a hardcore startup. You know, small town guys doing something super audacious on a technology which is a very new technology and a very future forward technology, and kind of doing it completely bootstrapped. It's a very rare combination. Fir that process kept on going. Bahut logon ne apply kiya. We saw like threads of email jisme log apply kar rahe hain, threads of Twitter. Theek hai, to us samay fir again jaise Udacity wagera wali cheeze thi, all these things were short term. दूसरा प्रॉब्लम ये था कि वी वुड नॉट कम इन दैट मेंटल स्पेस कि हम पूरा डेडिकेशन दे सकें जो हम कॉलेज में दे पा रहे थे. क्योंकि अगर आपको कोई पे कर रहा है एंड देन यू आर वर्किंग फॉर समबडी एंड ऑल दैट, मतलब अगर आप कुछ रेवोल्यूशन और किसी बड़े चीज़ पे काम कर रहे हो, यू नीड टू हैव दैट सिंगल फोकस. वो नहीं हो पा रहा था. तो
तो एक चीज़ क्लियर था कि वी नीड टू गेट रिड ऑफ ऑल दीज थिंग्स, एक एक्सटर्नल थिंग जो हम कर रहे हैं, एंड दैट्स नॉट पॉसिबल अंटिल वी रेज इन्वेस्टमेंट राइट नाउ. द मोमेंट विच विल ऑलवेज स्टे विथ अस वो तब हुआ कि जब जसप्रीत सर टोल्ड एंड ही टोल्ड अस फाइनली वी हैव गॉट अ कपल ऑफ स्टार्टअप्स एंड यू विल बी पिचिंग टू मिस्टर महिंद्रा. सो दैट वॉज द मोमेंट कि मतलब इट वेंट कम्प्लीटली. जब मैंने बताया टीम वालों को, दे वर लाइक कि अच्छा हम आनंद महिंद्रा से मिलने जाएंगे. नो बडी वॉज वरीड अबाउट कि हाँ ठीक है वाई वी आर गोइंग टू मीट. What is privacy? What is security? Where should it be located? I think these issues are going to be problems with the US and every other country, but I think they're going to be problems for us. And I think in India, we have to be very careful. फिर मैंने उनके वीडियोस देखना स्टार्ट किए. I understood कि कितना विजनरी इंसान है ये. His ideas were, I could connect with that. Who will save the world? It's going to be poets. Poets will save the world, not technology, not computers. It's people who use imagination. तो जितना मैं ज़्यादा उनके बारे में जानता था, then उतना ज़्यादा और प्रेशर आया मेरे दिमाग में. So much talk about autonomous cars. हमारा प्रोडक्ट जो है और पूरा आर्किटेक्चर है, everything, it's very technical. हमारे सामने ये चैलेंज था कि we have to pitch it to people in form of storytelling and things like that. तो ये बहुत बड़ा चैलेंज था. हमने पिच बनाना स्टार्ट किया. पहली बार बनाया एकदम बिल्कुल कन्वे नहीं हो पा रहा था, इट वाज वेरी टेक्निकल. तो फिर हम लोगों ने फीडबैक लिया कुछ लोगों के साथ, उसको रिफाइन किया. इनफैक्ट मैंने मम्मी को भी प्रेजेंट किया. मतलब हम लोगों का टारगेट था कि किसी को भी समझ में आना चाहिए. एंड फाइनली जब सब कुछ हो गया, वी वर लाइक कि नाउ वी आर कम्प्लीटली प्रिपेयर्ड. अभी जो भी होगा इट विल हैपन और इट वोंट हैपन. चार घंटे तीन घंटे पहले पता चलता है कि अभी कुछ रीजंस की वजह से ये मीटिंग नहीं हो पाएगी कल. रीशेड्यूलिंग बोला था जसप्रीत सर ने कि हो जाएगी, बट उस टाइम पे लग रहा था कि यार रीशेड्यूलिंग कब होगी, एक महीने बाद होगी, एक साल बाद होगी, दस साल बाद होगी, होगी भी या नहीं होगी. घबराहट इस कारण हो रहा था कि थोड़ा हमारा फाइनेंशियल सपोर्ट चाहिए था हम लोग, क्योंकि हम लोग एक साल से बूटस्ट्रैप कर रहे थे और हमारे पास प्लान्स तो थे कि बूटस्ट्रैप और अगले कुछ टाइम तक कैसे कर सकते हैं, अगले एक साल तक, दो साल तक, बट स्टिल काफ़ी कम टाइम स्पैन में शेड्यूल हो गया था. ऐसा नहीं था कि दस साल लगे. दिस टाइम जो तुम्हारा लास्ट टाइम हमने अब कैंसिल कराया था, तो इस टाइम वील गेट द टिकट्स डन. वो लोग करा देंगे तुम्हारा फ्लाइट का टिकट और रहने का टिकट और सब कुछ. आर मीटिंग वॉज एट 4 PM. उसमें लेट होने का सोच भी नहीं सकते थे. वी रीच्ड एट 3 PM ओनली. हम 3 बजे पहुंच गए. मतलब नर्वसनेस था कि यार अभी तक तो इनको इधर देख रहे थे. जस्ट इमेजिन मीटिंग, हैविंग अ पर्सनल मीटिंग विद शाहरुख खान फॉर एग्जांपल, और समबडी यू रियली एडमायर, तुम्हारे लिए उस टाइप का चीज़ था. एंड यू आर वेटिंग कि अभी ये आने वाले हैं. उनके ऑफिस में बैठे थे, बहुत सारे बुक्स रखे हुए हैं, एंड देन वहाँ पे इंस्ट्रूमेंट्स रखे हुए हैं. इट्स ब्यूटिफुली डेकोरेटेड, जो आप इमेजिन कर सकते हैं बहुत अच्छे से. और वो मीटिंग रूम है बहुत खूबसूरत सा, चेयर्स हैं अच्छे से, और ऐसे प्रोजेक्टर कहाँ लगाया पता नहीं चल रहा है. दे वर क्वाइट नर्वस एंड दे हैडन डन एनीथिंग लाइक दिस बिफोर. इन फैक्ट अ फ्यू ऑफ देम हैड नेवर इवन बीन टू मुंबई बिफोर. एंड द अदर थिंग व्हिच वाज क्वाइट फनी एक्चुअली इज दैट नन ऑफ देम, आई मीन दे आर यंग, नन ऑफ देम आर मैरिड, नन ऑफ देम ओन अ जैकेट और अ कोट. आई न्यू दैट दे आर गोइंग टू बी ट्राइंग टू बी फॉर्मल व्हाइल आनंद इज गोइंग टू बी मीटिंग दीज यंग टेकी co-founders and he's not going to be wearing a jacket. और पूरे टाइम यही चल रहा है कि हाउ दिस विल गो, और मेंटल वो चल रहा है. यू कैन अंडरस्टैंड द नर्व्स. सडनली ऑल दिस थिंग इज गोइंग ऑन एंड ही एंटर्स इनटू द रूम विद 2-3 अदर पीपल. सो वो फर्स्ट टाइम व्हेन वी लुक्ड एट हिम, इट वाज कंप्लीटली डिफरेंट एक्सपीरियंस. दैट पर्सनालिटी, ही हैज गॉट दैट प्रेजेंस, दैट ऑरा. एंड आई थिंक एट द एंड ऑफ इट व्हाट रियली केम आउट वाज दैट आई रियली डिडंट हैव टू कोच देम टू से थिंग्स. What they stood for, what their ideals were, what they wanted to build was exactly what we were all looking for, including Anand was looking for. And so it was more about them being natural. So we discussed a lot about this data thing, and he's also an artist. He cares a lot about artists. So it stuck him in the heart, I guess. Finally, pitch ho gaya. It was like, hum log bahar aaye, humne socha kya ho gaya, matlab. The meeting se aa rahe hain, we could not just believe it ki aisa kuch ho chuka hai hamare saath. और फिर हमें ताज दिखा. मैंने कहा विक्रम चल. विक्रम बोला पैसे. मैं बोला चल भाई हो जाएगा.
Anand Mahindra, chairman of Mahindra Group, has invested $1 million in a Gurgaon-based startup called HapRamp. It was founded in 2018 by a team of 5 computer science graduates. About this investment, I am now joined by Shubhendra Vikram, co-founder and CEO of the startup. Shubhendra, welcome to Startup Street. So how did the application process work out? How did this deal come about? Take us through. So what I really liked about HapRamp and their app Go Social was it answered all my hopes for a new 3.0 network that would provide one, protection to people's data, therefore privacy and security. Two, it was based on a different business model, one that wasn't dependent on exploiting data and selling it to the highest bidder. And three, it rewarded artists and content creators. When I actually met the HapRamp team, I was very pleasantly surprised to find that these were very young engineers from small town backgrounds, but their dream was global. Their ambitions were global. This is a story about India, a story about new India, a story about young people, very talented people, second to none in the world, who are going to go out there and build a new business model that is going to make the world a better place.